Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है पिंकी सिंघल और हम कर रहे हैं फोनिक्स। फोनिक्स में आज हम करने वाले हैं WR का साउंड, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमारे डायग्राफ्स में तो नहीं आता है बेटा, बट ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है WR का और बहुत सारे वर्ड्स में यूज़ होता है। ठीक है, तो देखते हैं इसका साउंड क्या है बेटा। WR का जो कॉम्बिनेशन है, इसमें हमारा W तो साइलेंट है, बट R का R से र का साउंड है। ओके, यानी WR का कॉम्बिनेशन हमें र का साउंड देता है। र र र, यानी वर्ड के स्टार्टिंग में आप देखिए, जहां पे भी WR मैंने लिखा है वहां हमारा जो साउंड है वो र है और W हमारा जो है वो साइलेंट है। फाइन, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है बेटा WR का। चलिए इसको देख लेते हैं फटाफट। हमारा है र र, मैंने क्या बताया, WR को हम क्या पढ़ेंगे, र र। ऐप रैप। ओके, इसको रॉन्ग पढ़ते हैं क्या? नहीं, क्या पढ़ते हैं, र ओ रॉन्ग। फाइन, इसको क्या पढ़ते हैं, र आई ट। हमारा ये VCE वर्ड है। फाइन, र आई ट राइट। और ये भी र ओ ट रोट, ये भी हमारा VCE वर्ड है। र ओ ट रोट। ये देखिए, र ईस्ट रिस्ट। ठीक है, र इंग रिंग, पहनने वाला नहीं, ये दूसरा रिंग है। उसके बाद र ई कल रिंकल। फाइन, र ई ट रिटन। फाइन, इसमें भी र प रैपर, र आई टर राइटर, और र एस, इसमें टी का साउंड नहीं है, रेसल। ओके, रेसल। तो ये वो वर्ड्स हैं बेटा, देखिए, जिनमें WR का जो कॉम्बिनेशन है, मैंने आपको बताया, वो वर्ड के स्टार्टिंग में जब उसको आता है तो उसको र पढ़ते हैं। र, उसमें व का यानी W का साउंड इसमें नहीं है, सिर्फ र, R का साउंड है, र। तो WR का जो कॉम्बिनेशन है वो हमेशा वर्ड के स्टार्टिंग में जब भी आता है तो उसको हम र या ऐसा नहीं पढ़ेंगे, हम उसको र ही पढ़ेंगे। तो वर्ड एक बार रिवाइज कर लेते हैं। रैप, रॉन्ग, राइट, रोट, रिस्ट, रिंग, रिंकल, रिटन, रैपर, राइटर, रेसल। फाइन, तो ये हमारे वर्ड्स हैं WR के। फाइन बेटा, तो ये था हमारा आज का साउंड, WR का साउंड, जो मैंने आपको बताया। ठीक है बेटा, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अगले साउंड के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।